भूकंप का आभास होते ही अर्थक्वेक बेड आपको निगल जाएगा। देखिए, जब भी भूकंप आता है तो अर्थक्वेक बेड में लगे सेंसर द्वारा पकड़ लिया जाएगा। यह बेड तुरंत आपके चारों ओर दीवारें खड़ी कर देता है ताकि एक सुरक्षित बॉक्स बन जाए, जो अनिवार्य रूप से आपको एक मजबूत आश्रय के अंदर सील कर देता है। यह संरचना भारी भार को झेल सकती है और ढह गई दीवारों के दबाव में भी बरकरार रहती है। और यदि आप लंबे समय तक फंसे रहते हैं तो इसके अंदर भोजन और पानी भी छिपा होता है। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें।